35 साल बाद हमारी पोती हुई है। 35 साल पहले एक बच्ची थी, दूसरी बच्ची का इंतज़ार करते करते 20-25 साल निकल गए। अब हमारे 35 साल बाद में पोती हुई है। तो मैंने पहले सोचा था 20-25 साल बाद में पहले कि हमारे पोती हो जाए तो हम हेलीकॉप्टर से लाए और लाड प्यार करें और देश को भी मालूम पड़े कि बच्चियों के साथ कैसी होना चाहिए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इसका ये कार्यक्रम रखने के लिए मैंने ये रखा है।